इसीलिए प्लेन में सफर करने से पहले फोन को फ्लाइट मोड पर करने को कहा जाता है। दरअसल जब भी कोई प्लेन में सफर करता है तो उसे अपने फोन का फ्लाइट मोड ऑन करना पड़ता है, लेकिन ऐसा करने से होगा ही क्या, क्योंकि जब प्लेन हवा में उड़ रहा होता है तो वो एयर ट्रैफिक कंट्रोल रूम से जुड़ा होता है, यानी पायलट को एयरपोर्ट से गाइड किया जाता है कि तुम्हें किस रास्ते से होकर जाना है। लेकिन जब तुम अपने फ्लाइट मोड को ऑन नहीं करते हो तो तुम्हारा फोन सिग्नल ढूंढने लगता है और प्लेन ज्यादा हाइट पर होती है, इसीलिए वो प्लेन के सिग्नल से कनेक्ट होने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से पायलट कंट्रोल रूम से सही कम्युनिकेट नहीं कर पाता और प्लेन बादल में आत्मा की तरह भटक जाती है, जिससे प्लेन क्रैश होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।